एक बड़े शहर में अचानक एक रंग बिरंगा तोता उड़कर आ जाता है। लोग हैरान होकर उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं और आखिर में एक आदमी उसे पकड़कर पिंजरे में बंद कर देता है। बेचारा तोता भूख से तड़पने लगता है और उसकी आंखों में आंसू बीचों बीच से एक बहादुर बत्तख आती है। अपनी चोंच से पिंजरे का ताला खोल देती है। तो तोता और बत्तख दोनों आजाद होकर उड़ते भागते शहर की भीड़ से बच निकलते हैं। लेकिन अंत में तोता फिर से उदास हो जाता है, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।